अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रीड्रैगन की जानिब से एक AIO लिक्विड कूलर की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो ये एक AIO कूलर है, तो ऑल पर्पस जो है ये एक मेंटेनेंस फ्री कूलर है, जिसका मतलब ये है कि ये रेडी टू इंस्टॉल है और इसमें हमें किसी किस्म की लिक्विड वगैरह ऐड करने की शुरू में या पीरियडिकली ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है जी हमारा AIO मीन्स ऑल इन वन रीड्रैगन का लिक्विड कूलर। तो चलिए इसके कुछ फीचर्स पे नज़र डालते हैं। रीड्रैगन इफेक्ट एक्स ये मॉडल है, लिक्विड कूलर रेडिएटर। और इस तरफ देखते हैं तो इफेक्ट एक्स रीड्रैगन, और इसमें ARGB लिक्विड कूलर है ये, जिसमें 120 mm के दो फैंस हैं। तो ये 240 mm इसका साइज़ है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें दो एड्रेसेबल ये फैंस हैं, ARGB फैंस हैं एड्रेसेबल, और ये जो है वो इसकी पंप मोटर है। और इसमें लो नॉइज़ फीचर, ARGB, लीक प्रूफ और स्ट्रॉन्ग ड्राइविंग फोर्स मीन इसका पंप जो है वो पावरफुली जो है वो लिक्विड की जो फ्लो है उसको मेंटेन रखता है। इसके बाद ऑप्टिमाइज माइक्रो चैनल जो है वो इसके अंदर मौजूद है। तो ये है जी एंटी लीक डिज़ाइन है इसका, और इसमें किसी किस्म का आपको एक्सटर्नल लिक्विड पीरियडिकली मेंटेनेंस के लिए डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये AIO मीन्स ऑल इन वन कूलर है। तो इसके जो सेलिएंट फीचर्स हैं वो ये हैं कि इसमें टू जो है वो 120 mm प्रो ARGB PWM फैंस हैं। PWM एक सॉकेट होती है, एक हेडर होता है आपके मदरबोर्ड के ऊपर, पल्स विड्थ मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं, और जिसमें ARGB फैंस जो हैं वो PWM सॉकेट से लगाने थे पूरे सिस्टम के साथ सिंक्रोनाइज हो जाते हैं। इसमें कस्टमाइज लाइटिंग इफेक्ट है जो कि सॉफ्टवेयर के थ्रू आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें कोल्ड प्लेटेड ऑप्टिमाइज्ड एंड लो नॉइज़ पंप है जो कि हाई परफॉर्मेंस क्लेम की गई है, जिसके बारे में कि ये हाई परफॉर्मेंस यानी स्ट्रॉन्ग ड्राइविंग फोर्स की वजह से हाई परफॉर्मेंस डिलीवर कर सकता है। इसमें मॉड्यूलर टूल फ्री माउंटिंग ब्रैकेट मौजूद है जो कि क्विक एंड ईजी इंस्टॉल है। मीन्स कि ये AIO लिक्विड कूलर जो है वो आप राइजन और इंटेल दोनों पे यूज़ कर सकते हैं। इसमें एंटी लीक टेक्नोलॉजी मौजूद है ताकि ये लीक होके सिस्टम को किसी किस्म का डैमेज जो है वो ना कर सके। उसके बाद इसमें कंपैटिबल विद ऑल सॉकेट्स लिखा गया है, मींस के इंटेल और राइजन दोनों के साथ ये कंपैटिबल है। और इस तरफ आते हैं तो इन फीचर्स में 120 mm RGB फैंस, कॉपर पाइप, 100% मेंटेनेंस फ्री, PWM सॉकेट सपोर्टेड है, यानी PWM हेडर के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और कॉपर बेस है इसकी मोटर, जो पंप मोटर है उसके अंदर कॉपर बेस है जो कि अच्छा हीट कंडक्टिंग मटेरियल होने की वजह से बहुत ही कूलिंग में एक इम्पॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करता है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि ये अंदर से इसकी क्या लुक है या इसके साथ हमें क्या एसेसरीज जो है मिलती है। तो जी इसको पहले मिस्टर छुरा को ऑन करते हैं ये, उसके बाद देखते हैं कि ये इसकी सील को यहाँ से कट करते हैं। सबसे पहले ही हमें जो है वो इसके साथ ये केबल्स कुछ मिल जाती हैं जिनको निकाल के देखते हैं। ये इसमें कुछ मोलेक्स कनेक्टर हैं और इस तरफ जो है वो ये इसका सर्किट है, और साथ में ये कुछ 3 पिन कनेक्टर हैं, कुछ 3 पिन इस शक्ल में कनेक्टर हैं जो कि डिफरेंट एडर्स के साथ इसको कनेक्ट करने के लिए यूज़ होंगे। और इसमें जो एक ज़्यादा अच्छी चीज़ है वो ये है कि इस सर्किट के साथ, इस हब के साथ आपको ये एक स्टिकर टाइप मटेरियल मिलता है जिसको आप पील ऑफ करके अपने सिस्टम के अंदर कहीं भी इसको पेस्ट कर सकते हैं। और उसके साथ ये जो है वो इस साइड पे ये 3 पिन कनेक्टर जो हैं वो मौजूद हैं जिनको प्लास्टिक कैपिंग से प्रोटेक्ट किया गया है। और ये है जी सेकंड केबल।
ये इसकी थर्ड केबल है जो कि इस कनेक्टर्स के साथ है, और ये भी ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन जो है दे आर डेफिनेटली गोइंग टू बी हेल्पफुल। तो ये कुछ केबल्स हमें इसके साथ मिलती हैं जी। ये ड्रैगन की तरफ से एक इंफॉर्मेशन बुकलेट, और इसको आप इंस्टॉलेशन गाइड भी कह सकते हैं, इंफॉर्मेशन बुकलेट भी कह सकते हैं, बट इन फैक्ट इट्स द मोस्ट निगलेक्टेड पीस ऑफ पेपर इन द वर्ल्ड, क्योंकि आम तौर पे अंदाज़ा होता है पहले से ही कि इसके हार्डवेयर को कैसे इंस्टॉल करना है, और जिसको नहीं अंदाज़ा वो इसको पढ़ने के बाद इसको इजीली इंस्टॉल कर सकता है, क्योंकि आजकल जो कंपोनेंट्स हैं वो आप जानते हैं कि यूज़र फ्रेंडली आ रहे हैं। और ये जो है वो ड्रैगन का एक स्टिकर है जो कि सिस्टम के साथ पेस्ट किया जा सकता है। तो चलते हैं, इसको खोलते हैं। तो ये है जी इसकी पंप मोटर। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका बेस जो है वो कॉपर का है, और बहुत ही एक्सीलेंट एक इसकी बेस रखी गई है, और इसकी जो लेंथ और विड्थ है वो अकॉर्डिंगली मीन राइजन और इंटेल के सीपीयू के लिहाज से बनाई गई है, ताकि इसको किसी भी सीपीयू के साथ सेट किया जा सके। ये जी इसका कनेक्टर जो कि PWM सॉकेट में आप लगा सकते हैं, और ये वंस अगेन एक 3 पिन कनेक्टर जिसको आगे फर्दर आप इस हब के साथ कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। और ये 3 पिन मेल कनेक्टर है, जबकि ये जो है वो 3 पिन फीमेल कनेक्टर है। तो एक्चुअली आप इसी को ही अपनी PWM सॉकेट में मदरबोर्ड के अंदर लगाएंगे तो ये एड्रेसेबल बन जाएगा। और इसकी जो पंप मोटर है वो काफ़ी वेट फील करवा रही है, मींस कि ये एक अच्छी मोटर जो है वो है। तो इसके ऊपर ये प्रोटेक्टिव कोटिंग जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये दी गई है, और काफ़ी हैवी ये फील हो रही है और काफ़ी अच्छी फील हो रही है। वाकई में ये एक फोर्स के साथ लिक्विड को पंप करेगी। और जहाँ तक इन हीट पाइप्स की बात है तो ये आप देख सकते हैं कि ये ब्रेडेड पाइप्स हैं, जो कि एक एक्सीलेंट इसका टेक्सचर होने की इलामत है। और मोस्ट एक्सपेक्टेडली या मोस्ट होपफुली यू कैन से कि ये जो है वो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है। ये इसका रेडिएटर आप देख सकते हैं, 120 mm के 2 फ़ैन जो है वो इसके ऊपर इंस्टॉल होंगे। तो ये है जी इसका रेडिएटर। इस तरफ कुछ डू नॉट टेम्पर की वार्निंग साइन, और ये क्वालिटी सील। तो ये है जी ओवरऑल हमारा ऑल इन वन लिक्विड कूलर। इसके साथ देखते हैं और क्या बॉक्स के अंदर मौजूद है। यहाँ पे हमें ये एक ARGB फ़ैन ड्रैगन का मिलता है, जो कि आप इसी रेडिएटर के ऊपर इंस्टॉल करेंगे। और सेकेंडली ये एक सेकेंड RGB फ़ैन है जो कि इसी 120 mm जो है वो इसे एक फ़ैन का साइज़ है, तो डेफिनेटली 2 फ़ैन जो हैं ये 240 mm, इसीलिए इसके मॉडल के साथ 240 mm जो है वो लिखा गया है। इसके साथ और देखते हैं, ये हैं जी टोटल ब्रैकेट्स, जो कि ये वाली ब्रैकेट जो है वो आप इंटेल के लिए यूज़ करेंगे। और इसके साथ साथ ये जो एक और ब्रैकेट है इसके अंदर हम आपको खोल के दिखाते हैं। इसमें तमाम एसेसरीज़ जो हैं वो पहले से गिवन हैं, और ये जो हैं ब्रैकेट्स इंटेल के साथ मोस्ट एक्सपेक्टेडली यूज़ होंगी। इसमें कुछ थर्मल पेस्ट भी आपको मिल जाती है, ये थर्मल पेस्ट है। और उसके साथ राइजन पे लगाने के लिए ये ब्रैकेट जो है वो मौजूद है, अगर आप इसी को राइजन के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो ये है जी इंटेल की ब्रैकेट। ये जो लॉन्ग स्क्रूज़ हैं ये उन फैंस को रेडिएटर के साथ, जो अभी ARGB फैंस आपको दिखाए थे उसके साथ टाइट करने के लिए। और ये 4 स्क्रूज़ लंबे जो हैं वो और हैं, इसमें कुछ छोटे स्क्रूज़ हैं, ये कुछ और ब्रैकेट्स हैं। तो ये है जी ओवरऑल एसेसरीज़, कंप्लीट एसेसरीज़ हमें इसके साथ मिलती हैं। और मोस्ट एक्सपेक्टेडली ये एक बहुत अच्छा कूलर जो है वो होने वाला है और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है। तो अपने चैनल की तवज्जो से हम आपको ये भी बताते चलें कि हमारे पास रेज़र, फर्स्ट प्लेयर, कूगर, थंडर, ओला, डार्क फ्लैश, हाइपरएक्स, फैंटेक, टी डैगर एंड गो फ्री टेक की पार्टनर एसोसिएशन मौजूद है।
जिसका ये मतलब है कि आप इन ब्रांड्स के तमाम प्रोडक्ट्स हमसे ऑफिशियल रेट से भी स्लाइटली डिस्काउंटेड रेट पे हासिल कर सकते हैं। और अगर आप ये कूलर बाय करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट को विज़िट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए। एंड लाइक करना मत भूलिएगा जाने से पहले। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।